राधे राधे। आज इतनी गर्मी लग रही है हम लोगों को। क्यों भाई, आज क्या स्पेशल है ऐसा जो गर्मी लग रही है? आज पता नहीं क्यों धूल क्यों लग रही है। देखो हमारा लेबर बेचारा लेटा है गर्मी के मारे। कुछ राइयां लगी तो क्या हमको और एक अपनी मानी वहाँ ज़्यादा पड़ी है। अरे मैं फिर जा पाऊँ कहाँ?